यदि खांसी कहीं जोर दे रही है तो आप अपने घर में फिटकरी और शहद रखना बिल्कुल मत भूलिएगा। 3 बार लेने से कितनी भी पुरानी जड़ से खांसी उखड़ करके भाग जाए। फिटकरी को पीसिए, चूरन बना लीजिए उसका पीस करके बिल्कुल, और एक 10 ग्राम फिटकरी में लगभग आप 2 चम्मच शहद लीजिए, डालिए, उंगली से चलाइए, फिर इसको गर्म कर लीजिए। खूब गर्म हो जाए तो इसको या चम्मच से चाटें या उंगली से चाटें। 25-30 मिनट के बाद फिर गर्म पानी पीना। उससे पहले मत कुछ लेना, चाहे जैसा जुखाम हो, चाहे जैसी खांसी हो, तत्काल बिल्कुल आराम मिल जाएगा। और ये ऑक्सीजन के लेवल को भी कम नहीं होने देगा। ये पूर्व में मैंने कई बार इस बात के लिए बोला है, अखबारों ने छापा है कि फिटकरी से लोगों को बहुत ज़्यादा कामयाबी मिली है। किसी भी प्रकार का देह बॉडी पर इन्फेक्शन नहीं रह सकता। आप पानी में फिटकरी डाल करके स्नान कीजिए। आजकल मैं ऐसा ही कर रहा हूँ, फिटकरी डाल करके स्नान करता हूँ, फिटकरी डाल के गंगा जल पीता हूँ। तो ये आप कर सकें, ये आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदा होगा। जब ये कोई ऐसी सूचना मिलती है तो दिल घायल हो जाता है, परेशानी होती है, दिल भयभीत होता है, मन भयभीत होता है और सोचते हैं कि डरना नहीं है, लड़ना है। तो उसके लिए बहुत सुरक्षित रहने की जरूरत है। कथाएं तो मैं आपको सुना ही रहा हूँ और ये सुनाता ही रहूँगा भगवत कृपा से, लेकिन उसके साथ साथ सावधानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सावधानी का निर्वहन कीजिए और वह बहुत ज़्यादा जरूरी है। एक बार जयकारा लगाएं, बोलिए बांके बिहारी लाल की जय हो, हनुमान जी महाराज की जय जय।